असलम व्यूअर्स क्या हाल उम्मीदें सब खैर खैरियत से होंगे आज की ये वीडियो बिगनर्स के लिए है जो जेंट्स के कपड़े सिलाई करना चाहती हैं ये वीडियो बहुत ख़ास है उनके लिए तो यहाँ पर हम पाँचे का नाप करेंगे इस तरह ये डबल कपड़ा है तो हम डबल ही पाँचे का नाप लेंगे इस तरह नाप लेने के बाद आपने बुकरम की कटिंग करनी है जितनी आपकी लेंथ आ रही है इस तरह आपने बुकरम की भी कटिंग कर लेनी है तो ये देखें ये मैंने डबल नाप किया था तो ये डबल ही मैंने बुकरम भी लिया अब इसकी हम चुड़ाई ले लेंगे एक इंच पर तो यहाँ पर ढाई इंच का मैं कपड़ा लूँगी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा तो आपने जो शलवार का नाप है वो अपनी शलवार के मुताबिक रखना है उसकी लेंथ लंबी नहीं करनी है क्योंकि हम नीचे इसके एक्स्ट्रा कपड़ा लगाएंगे तो यहाँ पर देखें सीधा कपड़ा हम रखेंगे नीचे सीधा होगा और ऊपर उल्टी साइड इसकी होगी और यहाँ पर उल्टी साइड में हम एक सिलाई लगा लेंगे सीधी बिल्कुल स्टेट सिलाई लगाएंगे यहाँ पर बिल्कुल स्टेट ये देखिए सिलाई लग चुकी है हमारी अब हम इसको अच्छे से करेंगे प्रेस और एक्स्ट्रा कपड़े की हम कर देंगे कटिंग तो देखिए कितना प्यारा ये वाला हमारा पांचा बनेगा बिल्कुल आसान तरीके से अब मैं यहाँ पर इसके बकरम को अटैच करूँगी ये जो शलवार वाला कपड़ा है इसके ऊपर आपने बकरुम को रख कर अटैच कर देना है आयरन से और जो बकरम की चमक वाली साइड है वो बिल्कुल आपने नीचे कपड़े पर रखनी है इस तरह ये देखिए जहाँ आपने सिलाई लगा के कपड़े को स्टिच किया है ना सेम वैसे ही आपने उसके साथ ही बकरम को पेस्ट करना है ये देखिए यहाँ पर इसको अच्छे से फोल्ड करके आपने इसके ऊपर भी आयरन को चला लेना है अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे हम अंदर की तरफ मोड़ लेंगे हमारे पास देखें देखे, पाँचे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं आयरन से हमने इसे अच्छे से प्रेस कर लिया है अब मैं इस पर स्लाइज लगाऊंगी तो ये देखिए जहाँ ये बुकरम का एंड हो रहा है बिल्कुल इस जगह पर मैं एक सिलाई लगाऊंगी इस तरह जेंट्स के पांचे लगाना बहुत आसान है ये यह देखिए यहाँ पर हम इसको बिल्कुल आपने दोनों को एक साथ गड्ढा लगाना है अब इसके फ्रंट साइड आगे वाली साइड पे मैं भी साथ साथ इसकी सिलाई लगाऊंगी मशीन को आपने नीचे भी नहीं उतारना है बिल्कुल आपने साथ रखना है और ज़्यादा गैप भी नहीं देना अब सेम दूसरे ही पांचे पर मैं ये सिलाई लगाऊंगी प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें ये देखें अब एक पाँव छोड़कर हम यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे अगर आप सिंगल रखना चाहते हैं तो इस तरह सिंगल भी सिलाई लगा सकते हैं बहुत सफाई से हमारे पांचे लग चुके हैं ये देखिए बहुत आसान तरीका था अब हमने अपने पांचे का नाप करना है और उसके मुताबिक यहां से हमने इसे फोल्ड करके ये अंदर वाली सिलाई सिलाई लगा लेनी है